अगर तुम्हें भी डिकोडिंग वाइटी स्टेप ग्रो जैसा साउंड इफेक्ट चाहिए, वो भी नया नया और अनलिमिटेड, पर तुमको एक भी रुपया खर्च नहीं करना, मैं तुमको साउंड इफेक्ट का लिंक देने वाला हूँ, जिसको तुम इजीली डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो, जिससे तुम्हारा वीडियो में चार चांद लग जाएगा। और तुम मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ओपन करो और लिंक पे क्लिक करो, को काफ़ी ज़्यादा साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, जिसको तुम डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।